क्या आप लोगों को पता है ये किस देवता का वाहन है? पता है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। मुझे तो पता है, आप लोगों को कितनों को पता है ये मुझे जानना है। खाओ, अरे डरो मत, डरो मत, खाओ। अच्छा ये कौवा है ना, थोड़ा डरता है, ये दूसरा वाला कौवा है। बाय।